आवाज लगाई, दरवाजे नहीं खोल रही तो ध्रुव बोले मासी मुझे ऐसे क्यों देख रही है? ऐसे ये मत सोच कि मैं भगवान को प्राप्त करके आया हूं तो तुझसे बात नहीं करूंगा, तुझे मेरी सौगंध है, तू दरवाजे खोल दे। दरवाजे खोले, छाती से लगाए लियो और महाराज जब लेके मैया सुनीति के पास हम पहुंची तो कहती है कि मां ने जब देखा है ध्रुव को भाई समय पे आज 6 महीने की तपस्या ध्रुव की और जिस दिन से ध्रुव घर से बाहर गए थे उस दिन से भोजन की कौन कहे, मैया ने पानी की बूंद अपनी जिह्वा पर नहीं रखी थी 1 साल में। क्योंकि महाराज वैसे तो हर जगह जब तक माँ की छाया पुत्र या पुत्री पर न पड़े तब तक उसका जीवन नहीं चलता। माँ माँ होती है। और ये 201 रुपए से सम्मानित कर रहे हैं राजेंद्र भैया जी नीवा सही से आए हुए। भगवान से कामना करती हुई कन्हैया सुख और संपत्ति प्रदान हो, किसी भी बात की कमी न हो, भगवान धन के भंडार हमेशा बढ़ते रहे, यही मेरी कामना है। बड़ी दूर से आकर के सम्मानित किया है। प्रभु इनका सम्मान कहीं भी किसी भी जगह कम ना करें, यही गोविंद से मैं अभिलाषा और आकांक्षा करती हूँ। बोली गोविंद भगवान की। और ये 101 रुपए से सम्मानित कर रहे हैं शिवराम यादव जी, सुगराम यादव जी यज्ञपति जी इसी गांव से 101 रुपए से सम्मानित किया है। और ये 101 रुपए से सम्मानित कर रहे हैं जयवीर सिंह भगत जी नीवा से आए हुए, सभा में सम्मानित कर रहे हैं। मैं भगवान से कामना करती हूँ कि कन्हैया बड़ों का आशीर्वाद मेरे ऊपर बना रहे और भगवान का हाथ ऐसे बुजुर्गों के और बड़ों के ऊपर बना रहे। सभा में सम्मानित किया है भगवान भोले बाबा, मैया पार्वती हमेशा धन के भंडार भरते रहे, कामना है। बोली बाकी बिहारी लाल की। जो ध्रुव को देखो तो मैया सुनीति ने छाती से लगावे रघुवाद कही अरे पूत ले